दोस्तों एक आउजा का एम्पलीफायर 100 वाट और इसमें फॉल्ट क्या है, एक बार गाना चलाना भाई। दोस्तों इसमें देखा, इसमें मैं दिखाना चाह रहा हूँ, क्योंकि गाना ज़्यादा बजाते हैं तो कॉपीराइट वगैरह आ जाता है वीडियो पे कई बार। इसमें जब तेज़ आवाज़ करते हैं तो साफ बजता है, और मंदी आवाज़ करने पे जैसे गला पड़ जाता है ना, घेड़ घेड़ करने लगता है। तो ये जेन्युइन सेट है, 100 वाट और पुराना मॉडल है आउजा का। और इसमें हमने ब्लूटूथ चिप भी लगाई है जिससे ये ब्लूटूथ चल रहा है, लेकिन आवाज़ इसमें साफ नहीं आ रही है। तो क्या प्रॉब्लम होगी उसका सोल्यूशन इस वीडियो में बताया जाएगा। तो नमस्कार दोस्तों मैं मनोज अचवान आज फिर एक लेकर आए वीडियो आपके लिए आहुजा एम्पलीफायर। और इसमें जो प्रॉब्लम है, तेज़ आवाज़ पे आवाज़ साफ चलती है और मंदी आवाज़ करने पे जैसे गला पड़ जाता है ना, घेड़ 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 ऐसी मतलब ख़राब ख़राब आवाज़ आने लगती है। तो उसका सोल्यूशन हम इसमें बताएंगे पॉइंट बाय पॉइंट। तो वीडियो में बने रहे। तो सबसे पहले तो हम इसका जो ड्राइवर बोर्ड है, ये ड्राइवर बोर्ड में ये फॉल्ट होता है। तो ड्राइवर बोर्ड हम इसका ये देख पा रहे हैं आप, ये इसको ओपन करते हैं। इसके लिए ये पत्ती खोलनी पड़ेगी पहले, और फिर ड्राइवर बोर्ड पीछे हटाना पड़ेगा थोड़ा सा। तो इसके पत्ती को नीचे 2 पेज होते हैं, ये हम खोल के और पत्ती हटा देंगे। मैं इसका जो ये ड्राइवर बोर्ड है, इसकी पेज खोल लेते हैं हम। ये ऊपर पेज होते हैं तो इससे ये पीछे हट जाएगा थोड़ा सा। दोस्तों ये बोर्ड खोल लिया, बोर्ड देख पाएंगे इसमें, और इसमें रिपेयर किया गया हमने, वो भी दिखाएंगे हम आपको। ये जूम करके दिखाना भैया। ये आप देख पा रहे हैं, यहाँ 2 रेजिस्टेंस जली हुई थी पहले, और इनका मान जो है गायब हो चुका है क्योंकि नंबर मिट चुका है। तो इसकी जगह हमने 2 100 ओम की रेजिस्टेंस लगा रखी है। ये आप देख पाएंगे, यहाँ 100 ओम की रेजिस्टेंस का यूज किया और हमारा ये फॉल्ट यहाँ जो दिक्कत थी वो हो गया। अब इसमें क्या गए, प्रीसेट होते हैं 3 इस बोर्ड में, ड्राइवर बोर्ड में। एक ये रहा, एक यहाँ पे, एक ये वाइट वाला प्रीसेट। तो इस प्रीसेट को अभी हम चलाएँगे और आपको दिखाएँगे शॉर्ट करके इसको। दोस्तों देख, आवाज़ आ रही होगी आपको थोड़ी थोड़ी, और देखो यानी हम इसको जब चिमटी क्लिक करते हैं, इस प्रीसेट को हम शॉर्ट कर देते हैं तो आवाज़ हमारी क्लियर हो जाती है। तो या तो आप इसका प्रीसेट का नंबर अगर आपके पास है तो प्रीसेट चेंज कर सकते हो, नहीं तो आप इसे डायरेक्ट कर सकते हो, या इस पर कोई 100 ओम की या कोई भी एक रेजिस्टेंस इस पर लगा सकते हो, या 1 ओम 100 ओम या मतलब कोई भी छोटी मोटी रेजिस्टेंस का इस पर उपयोग कर सकते हो आप। तो मैं इस पर डायरेक्ट भी कर सकता हूँ, या फिर इस पर मेरे पास 100 ओम की रेजिस्टेंस है तो मैं इस पर 100 ओम की रेजिस्टेंस लगा रहा हूँ फ़िलहाल, क्योंकि डायरेक्ट करने पे भी चल जाएगा। लेकिन अगर हम इस पर रेजिस्टेंस लगा देंगे तो और ठीक ठाक रहेगा, क्योंकि ज़्यादा दिक्कत भी नहीं रहेगी। ये 100 ओम की रेजिस्टेंस है, कत्थई काला कत्थई कलर कोड है इसका। और प्रीसेट की जगह हम इसको लगा रहे हैं डायरेक्ट पे। तो देख पा रहे हैं दोस्तों, ये प्रीसेट है यहाँ पे ड्राइवर बोर्ड में, आपको दिख रहा होगा, और ड्राइवर के पास है बिल्कुल। और हम इसको पीछे से 2 ही इसको शॉर्ट करते हैं, रेजिस्टेंस लगा। तो हमने शॉर्ट कर दिया। अभी हम एक बार चला के दिखाएंगे। तो दूसरा लगा देना, कोई जरूर कोई एक मिनट। तो दोस्तों देख पा रहे हैं आप, अभी साफ आवाज़ आ रही है, मंदी आवाज़ में भी जो घेड़ घेड़ मतलब गला से पड़ जाता था वो वीडियो दिखा। तो दोस्तों इसमें जो हमने किया, केवल प्रीसेट पे एक 100 ओम की रेजिस्टेंस से प्रीसेट को डायरेक्ट कर दिया है, या प्रीसेट अगर आपके पास है, नंबर दिख रहा है उस पर, तो प्रीसेट चेंज कर सकते हैं। नहीं तो आप उसको डायरेक्ट भी एक मतलब जॉइंटर से डायरेक्ट कर देंगे तो आपका फॉल्ट दूर हो जाएगा। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, और जो भाई चैनल पर नया है वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल का आइकन जरूर दबाएं, ताकि इसी तरह कंटेंट आपको मिलता रहेगा, काम सीखने के रिलेटिव और काम से पर्पज आपको सारी सुविधा मिलती रहती हैं। तो वीडियो को फॉलो करें और आगे बढ़ते रहें, और चैनल पर देखें अच्छी अच्छी वीडियो। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।